गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, सो टुडे आई विल डिस्कस अबाउट इंडस्ट्री चैप्टर. व्हाट इज द चैप्टर्स नेम? इंडस्ट्री. सो अकॉर्डिंग व्हाट इज द यूज ऑफ इंडस्ट्री, व्हाई वी आर लर्निंग अबाउट इंडस्ट्रीज. सो फर्स्ट नो अबाउट व्हाट इज इंडस्ट्रीज. एंड इंडस्ट्री इज एन इकोनॉमी एक्टिविटी दैट डील्स विथ लार्ज स्केल प्रोडक्शन ऑफ गुड्स. लार्ज स्केल प्रोडक्शन ऑफ गुड्स मीन्स सपोज ऑल ओवर द वर्ल्ड एवरी कंट्री इज प्रोड्यूसिंग अ लॉट ऑफ गुड्स. ओके, अ लॉट ऑफ गुड्स जस्ट लाइक वी आर प्रोड्यूसिंग बुक्स, पेंसिल्स, मेनी अदर थिंग्स. ऑल दीज थिंग्स आर गुड्स. विथ द हेल्प ऑफ मशीन्स एंड वेरियस अदर सर्विसेज. So means if we want to make, if we want to produce any goods, then machines and other services are also important for you. Such as this is books. It is how to make, this pen, So first, we take raw materials. If you want to make a book, then raw material is the major parts. Yes, without raw material how to produce? Clear? बिना raw material के हम लोग कैसे इसको बनाएंगे? तो books के लिए हमको क्या चीज चाहिए? Papers. So first needs papers. Without paper how to develop book? No. So papers, how to make paper? Paper is made by wood. Yeah, it comes from wood. And then we make book with the help of machines. Because in books, a lot of pictures, a lot of text there. Then we are using some machines also. So all of you understood about industries? No sir, sirf raw material ko aa rahe hain. Industries? No. In industries here, according to locations, according to ownership, according to raw material, according to size, industries also classified here. So first here raw material, according to raw material, according to size, according to ownership. Okay. So according to raw materials. It is, it has here agro-based industries, mineral-based industries, forest-based and marine-based. And here is large scale and small scales industries. According to ownership, it divided into four parts. That's name is private industries, public industries, joint industries and cooperative industries. Okay? So agro-based industries, in agro-based industries, it depends upon just like field, just like agriculture, farming, all these are parts of the agro-based industries. Any doubt in this topic? मतलब जितने भी आप लोग किसान देख रहे हैं, किसान किससे related? खेतों से related है. आप खेत से क्या उगाते हैं? ऑल क्रॉप्स. तो ये सभी एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज में आ जाएंगे. क्लियर है? एनी डाउट इन दिस टॉपिक? मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज आफ्टर डग आउट द अर्थ. मतलब खदान को खोद करके निकाला जाता है. क्लियर? जैसे हम लोग कोयले का खदान देखे हैं ना, तो उसको में क्या किया जाता है कि कोयले को खदान के लिए यानी जमीन को खोद करके कोयला निकाला जाता है. फिर जो है कि बहुत सारे मिनरल्स भी हैं, खनिज लवण है ना, उसको भी हम लोग निकालते हैं. तो वो सभी किस पर डिपेंडेड है? मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज. ओके, फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज, इट इज आल्सो इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ ह्यूमन बींग्स. बिकॉज इफ यू वॉन्ट टू मेक एनी चेयर्स, एनी वुड पार्टिकल्स, देन you need wood, no? The woods comes from forest. Clear? So it is a part of forest based industries. Any problem?
आज हम लोग देख रहे हैं कि इसका भी बहुत सारा वर्क हो गया है। क्लियर? आज आप लोग जितने भी बेंच चेयर देख रहे हैं वुड के भी बनाते हैं और अदर थिंग्स के भी बनाते हैं, लेकिन वुड का भी बहुत वैल्यू। नेक्स्ट मैराइन बेस्ट जस्ट लाइक अ लॉट ऑफ थिंग्स व्हिच गॉट्स फ्रॉम ओशियंस आल्सो, है ना? सो दिस इज द पार्ट ऑफ मैराइन बेस्ट। जस्ट लाइक वी आर गेटिंग ऑयल, ऑयल गेटिंग फॉर्म्स जस्ट लाइक near the oceans, yes, oil, petroleum निकलता है ना, petroleum थी, clear, समझना गया? Next, according to the size, industry divided into two parts. First part's name is large scale industries and second part's name is a small scale industry. नाम से ही पता चल रहा है। लार्ज स्केल मतलब बहुत बड़े पैमाने पर वो इंडस्ट्रीज एस्टेब्लिश हो ओवर इंडिया और वर्ल्ड। स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज अ स्मॉल प्लेस। क्लियर? क्लियर? बट ऑल लार्ज स्केल इंडस्ट्री डिपेंड्स अपॉन अ स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज। हाउ? आई विल एक्सप्लेन। ऑल All large scale industries also depends on small scale industries. Just like if you want to make books, so book is published all over the India, all over the world. Yes or not? Book published all over India or all over the world. Yes. Yes. But paper is coming from forest, na? Yes. तो फॉरेस्ट में क्या है, फॉरेस्ट एक पार्टिकुलर प्लेस से जो है कि छोटे स्तर पर लोग पेपर का बनाए है ना, और उसको बनाने के बाद इसको क्या किया है, बड़े स्केल्स पर इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिए है ना। तो वहां जो है कि क्या हो गया, वो सब मिलकर के बुक को डेवलप किया। फिर आप लोग देखते हैं शुगर मिल्स, शुगर मिल्स, शुगर का मिल क्या है, चीनी बनाने वाला जो बड़े बड़े मिल है वो पूरे पार्ट्स को शुगर प्रोवाइड करते हैं, लेकिन वो शुगर के लिए क्या चाहिए, शुगर केन। तो क्या शुगर केन एक ही खास प्लेस से शुगर केन आ रहा है, नहीं, उसको उस एरिया में जितने भी पार्ट्स छोटे छोटे किसान होते हैं उसको क्या करते हैं, शुगर केन डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, बेचते हैं, और वहां जाके वो शुगर केन का बड़े इंडस्ट्रीज कंपनी। ठीक है, एनी डाउट इन दिस टॉपिक? अकॉर्डिंग टू द ओनरशिप, ओनरशिप इट डिवाइडेड इनटू फोर पार्ट्स। इंडस्ट्रीज ओन अकॉर्डिंग टू ओनरशिप इंडस्ट्री डिवाइडेड इनटू फोर पार्ट्स। फर्स्ट पार्ट इज प्राइवेट, सेकंड पब्लिक, थर्ड ज्वाइंट एंड फोर्थ इज कोऑपरेटिव, है ना? तो फर्स्ट पार्ट हियर गिवन ओन्ड बाय इंडिविजुअल और ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स, मींस कोई खास पर्सन इसको एस्टेब्लिश किए हुए हो या कुछ लोग मिलकर इसको चला रहा हो, है ना? उस तरह के इंडस्ट्रीज को प्राइवेट इंडस्ट्रीज बोलते हैं। क्लियर है? क्लियर है? बहुत सारे आप देखते होंगे कि कुछ आदमी अपना इंडस्ट्रीज खोल कर रखता है, तो कैसा इंडस्ट्रीज होगा, प्राइवेट इंडस्ट्रीज। बट व्हाट डू यू मीन बाय पब्लिक इंडस्ट्रीज, पब्लिक इंडस्ट्रीज इज ओन्ड बाय द गवर्नमेंट, इट इज फॉर ऑल, सभी के लिए। एंड ज्वाइंट इंडस्ट्रीज, इन ज्वाइंट इंडस्ट्रीज बोथ आर पार्टिसिपेटिंग प्राइवेट विथ गवर्नमेंट, मीन्स सम कंपनीज, some companies established by both private sector or public sector. Clear? Clear हुआ? Means just like Tesco, Tesco company, Shell, all these. तो इस सभी कंपनी जो है कि दोनों काम मिल से चलता है। जैसे private का मतलब, private का मतलब हम बता चुके हैं, किसी एक आदमी या groups of, ठीक है? जैसे आप लोग देखते होंगे
कि कुछ ऐसे जैसे मान लीजिए टिस्को के बारे में ही बात करते हैं, तो इसका एक पर्सन जो होगा प्राइवेट पर्सन होगा, एक पर्सन जो होगा इंडियन गवर्नमेंट होगा, तो दैट इज नोन एज ज्वाइंट सेक्टर। एनी डाउट? कोऑपरेटिव सेक्टर्स, इट इज ओन्ड बाय अ ग्रुप ऑफ पीपल्स, मींस बहुत सारे लोगों का एक ग्रुप्स के द्वारा ये कोऑपरेटिव सेक्टर चलाए जाते हैं। क्लियर है? सो इट इज दीज आर द पार्ट्स ऑफ द इंडस्ट्रीज अकॉर्डिंग टू द ओनरशिप। एनी डाउट?